हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का ऑनलाइन एंड ऑफलाइन जॉब नोटिफिकेशन को चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपके लिए रेलवे आरआरबी टीपीसी 2019 टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट का नोटिफिकेशन लेकर आए हैं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन प्रेस नहीं किया, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। 35,277 पोस्टों का जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट था वो आ चुका है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप वहां से जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।